ऑटो एक्सट्रीम पे स्वागत है दोस्तों। मारुति सुजुकी इको है दोस्तों, और कस्टमर का कंसर्न है कि गाड़ी फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड में तो आवाज़ नहीं आ रहा है, फोर्थ और फिफ्थ में आवाज़, मतलब थर्ड एक ही गियर में नहीं, बाकी आप साउंड सुन सकते हैं। यहाँ पर बहुत ही नॉइज़ कर रहा है। वैसे क्लच दबाने पर उसका जो नॉइज़ है वो चला जाता है, लेकिन क्लच का जो रिलीज़ बेरिंग रहता है उसका इतना नॉइज़ नहीं रहता है। फिर भी हम चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप। अभी आपको यहाँ पर क्लियर आवाज़ सुनाता हूँ मैं। जब क्लच प्रेस करते हैं तो आवाज़ कम हो जाता है, लेकिन कस्टमर यदि सिर्फ क्लच बेरिंग ख़राब रहता है दोस्तों तो सभी गियर में मतलब ये प्रॉब्लम रहता है। लेकिन कस्टमर का कंसर्न कि तीसरे गियर में आवाज़ नहीं है, बाकी सभी गियर में आवाज़ है। फाइनली दोस्तों गियर डाउन करने वाला है और खोलेंगे भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं गियर का ऑयल है, उसमें भी बहुत सारा हैमरी आ गया, मतलब जो बेरिंग उसका खिंचता है वो यहाँ से ही मालूम हो जाता है हमें। फिर भी पूरा खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। वैसे इसका अलग से मैंने वीडियो बनाया रखा है, आपको आई बटन पे उसका लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो कैसे खोलना है और फिटिंग करना है। ठीक है, इस वीडियो में सिर्फ आवाज़ है तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अभी दोस्तों यहाँ पर एक क्लच रिलीज़ बेरिंग है, उसका भी नॉइज़ सुनाता हूँ। वैसे ख़राब ही है, आप देख सकते हैं ये तो ख़राब है ही दोस्तों, लेकिन इसकी वजह से गियर गाड़ी चलते हैं उसकी वजह से क्लच का बेरिंग का आवाज़ फिर नहीं आता है। ठीक, सिर्फ क्लच चेंज करने पर ये काम करता है हमारा, गियर में डालने के बाद ये काम नहीं करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो गियर का शाफ्ट है उसमें प्ले है, उसका आवाज़ भी मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ आपको सुनाई दे। ये प्ले बिल्कुल नहीं होना चाहिए दोस्तों, यहाँ से ही मालूम पड़ेगा कि अंदर का बेरिंग में प्ले आ गया, मतलब वो ख़राब है, आवाज़ भी करता है। अभी फाइनल दोस्तों ये क्लच रिलीज़ बेरिंग, प्रेशर प्लेट, क्लच प्लेट सब चेंज करेंगे, लेकिन साथ में पूरा गियर हम उसका खोलने वाले हैं, और उसका बेरिंग है अंदर का, और उसका मैं कंडीशन आपको दिखाता हूँ। अभी स्टेप बाय स्टेप दोस्तों खोल रहे हैं। पीछे से मतलब जो हमारा डिफरेंशियल साइड है वहाँ से खोलना शुरू, उसको खोलना है। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों उसका बेरिंग के कंडीशन आप देख सकते हैं। खोलते समय दोस्तों उसका फोर्क का पोजीशन सब चीज़ चेक कर लेना, रिवर्स गियर का चक्कर, उसके नीचे जो वॉशर रहता है सब चीज़। ठीक है, और बेरिंग खास हमें उसके लिए खोला है तो उसको ही चेक करेंगे। अभी पूरा डिसमेंटल कर दिया है दोस्तों। वीडियो लंबा ना हो उसकी वजह से मैंने थोड़ा स्किप किया है, बाकी अलग से वीडियो है उसमें आपको चेक कर लेना है। ठीक है, कैसे खोलना है और कैसे फिटिंग करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा ये डेड है। वैसे दोस्तों इसमें 7 बेरिंग रहता है, लेकिन इसमें से क्या है 4 हमने चेक किया, 4 बेरिंग उसका पूरा डेड है। ठीक है, 3 सही है, लेकिन उसको सभी 7 बेरिंग को ही चेंज करेंगे। ठीक है, अभी खोला है तो पूरा काम ही करेंगे, आधा अधूरा नहीं छोड़ने वाले हैं। और सभी बेरिंग को दोस्तों प्रेस में ही निकालना है और प्रेस में ही बिठाना है। ठीक है, ऐसे हैमर हथौड़ा मार के कुछ नहीं करना है। ठीक है, नहीं तो ये बिठाते समय ही ख़राब होते हैं। तो मेन चीज़ यही है दोस्तों। ठीक है, और अच्छे से सफाई कर लेना है। बाकी मैं थोड़ा बहुत आपको दिखाऊंगा सफाई वगैरह, लेकिन ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूंगा। ठीक है, इसका भी आप नॉइज़ सुन सकते हैं। तो दोस्तों मेन प्रॉब्लम था उसको हमने फेस कर लिया है और उसको सॉल्व कर देंगे, बाकी वीडियो में लंबा नहीं करूंगा। ठीक है, अभी दोस्तों पूरा सब बेरिंग भी चेंज कर दिया, और साथ में दोनों साइड जो हमारा सील, ऑयल सील रहता है उसको भी नया ही डालेंगे। ठीक है, अभी खोला है तो पूरा कंप्लीट काम करेंगे, और अच्छे से क्लीनिंग भी कर लिया आप देख सकते हैं। ठीक है, शिफ्टर का पोजीशन सब चीज़ अच्छे से डिटेल में चेक कर लेना है। ठीक है, बाकी खास चीज़ नहीं है। ठीक है, चलिए थैंक यू दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, और हाँ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।